जय गुरु जी। उनकी शांति भरी मुस्कान और उनकी दिव्य दृष्टि में खो जाना। हर रूप में उनकी कृपा महसूस करना, ये एक अद्भुत अनुभव है। ये वो खुशी है जो शब्दों में बयान नहीं हो सकती। हर छोटी चीज में, हर दिन की उलझन में उनके होने से हमेशा सुकून मिलता है। गुरुजी के दर्शन से लाइफ में नई ऊर्जा आती है। आप भी देखो। Oh, you know this tank, right? Our friend knows the struggle of this tight engine bay, right? There's a secret. See this tiny white clip? And just like that, boom. So no more struggling in those ridiculously tight engine bays, right? Try this yourself or visit Perfect Wheels Castrol.